ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪਿਕ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਪਰਮਸਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੂਸਾ ਦਾ ਹੈ। ਰੂਸਾ ਮਤਲਬ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਉੱਚਤਰ ਸਿੱਖਿਆ ਅਭਿਆਨ। ਇਹ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੇਕਰ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ SSA ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਜਦੋਂ SSA ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਫੰਡ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਬਿਲਡਿੰਗ ਔਰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਓਰੀਐਂਟਡ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰਮਸਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਪੈਟਰਨ 'ਤੇ SSA ਨੇ ਇੱਕ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਉਟਪੁੱਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਰਮਸਾ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕਾਲਜਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਪੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਨਪੁੱਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਲੱਸ ਜਿਹੜਾ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਆਲਿਟੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਔਰ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਬਿਲਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਾਲਜ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਬਿਲਡਿੰਗ ਔਰ ਹੋਰ ਇਨਪੁੱਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਦੇ ਏਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰੂਸਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਇਆ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੀ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਗ੍ਰਾਂਟਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ 12B ਔਰ 2F ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜਿਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰੈਕੋਗਨਾਈਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੰਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਐਲੋਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗ੍ਰਾਂਟਸ ਦੀ ਐਲੋਕੇਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੇ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਔਰ ਹੋਰ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰ ਸਕਣ। ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨੰਬਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਹੈ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਸੈਂਟਰਲ ਏਜੰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨੀ ਰਿਸੋਰਸਫੁਲ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਨ ਟਰਮ ਆਫ ਹਿਊਮਨ ਰਿਸੋਰਸ ਜਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਕਿਉਪਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਪਾਏ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ। ਭਾਰਤ ਬਹੁਤ ਵਾਸਟ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਸਾਡੀ ਡੈਂਸਿਟੀ ਆਫ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਕਨਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਡਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਨੇ ਇੰਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕਨੇਡਾ 'ਚ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਟੂ ਮੱਚ ਈਜ਼ੀ ਹੈ ਇਨ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਟੂ ਇੰਡੀਆ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪੂਰੇ ਕੰਟਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਨੀਡਸ ਨੇ ਉਹ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉੰਨੀਆਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸ਼ਿਮਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ USA ਦੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ ਇਕੁਅਲ ਟੂ UP ਹੈ ਜੇ ਅਨਡਿਵਾਈਡਿਡ UP ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਨਾਲ ਲੈ ਲਈਏ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਕੁ 36 ਕਰੋੜ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ USA ਦੀ ਹੈ ਔਰ 36 ਕਰੋੜ UP 'ਚ ਹੈ ਅਤੇ 6 ਕਰੋੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੀ ਪਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 36 ਕਰੋੜ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉੰਨੀਆਂ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਸਾਡੇ UP 'ਚ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਯੂਰਪ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੰਡੀਅਨ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਨੋਟ ਪੋਸੀਬਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਫੰਡ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਰਿਫੋਰਮ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਅਸੀਂ ਕਰ ਪਾਈਏ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਟ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਰੂਸਾ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ UT ਦੀਆਂ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕੌਂਸਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਥਰੂ ਅਸੀਂ 12 5-year ਪਲਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 2013 'ਚ ਜਦੋਂ ਰਮਸਾ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਕੀ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੰਸਰਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਕਸੈਸ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਪੂਅਰ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਏਰੀਆ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਨਸਰਵਡ ਨੇ ਮਤਲਬ ਜਿੱਥੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏ। ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਰਿਮੋਟ ਏਰੀਆ ਨੇ, ਹਿਲੀ ਏਰੀਆ ਨੇ, ਟ੍ਰਾਈਬਲ ਏਰੀਆ ਨੇ ਜਾਂ ਰੂਰਲ ਇੰਡੀਆ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭਾਰਤ ਆਖਦੇ ਹਾਂ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ
तुसी देखो पंजाब गवर्नमेंट जिहड़ी है अज तक डिस्ट्रिक्ट 'च एक ही गवर्नमेंट कॉलेज दे पाई। साडे कोल एक गवर्नमेंट कॉलेज है और वह भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट दे विच, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट दे उपर ही है। मतलब जे तुहाडे कोल पटियाला डिस्ट्रिक्ट है तो शहर दे विच ही है, तां बाकी जगह दे उपर लोग किस तरह जिहड़ा है पूरा डिस्ट्रिक्ट जे 70 किलोमीटर की टेरेटरी च है तो उन्हां दे लोग बच्चे जिहड़े हैगे वो कित्थे पढ़ते हैं, किवें उन्हां नूं चीप और जिहड़ी है क्वालिटी एजुकेशन असी एक्सेस करावांगे। दैट मीन एक्सेस जिहड़ा है वो लिमिटेड है। ये गल वक्री है कि लुधियाणा दे विच इस टाइम 3 डिग्री जिहड़े है गवर्नमेंट कॉलेज जिहड़े ने, 3 गवर्नमेंट कॉलेज चल रहे हैं, बॉयज़ गर्ल्स और एक वैसटर्न साइड के उपर रूरल के नाम से हुण दोबारा बनाया गया। पर फिर भी साढ़े को उन्ना एक्सेस नहीं है जिन्ना होना चाहिए है। जिहड़ा प्राइवेट सैक्टर कॉलेज की गल भी करते हैं, प्राइवेट सैक्टर कॉलेज भी मेनली जिहड़े है वो क्यूमुलेट हो गए है अर्बन एरिया, रूरल बेल्ट च जाके कोई प्राइवेट कॉलेज इस्टैबलिश नहीं करता। वह कारण है कि वो हर कोई फीडर जोन चाहता है। शहर के विच जिवें लुधियाणा है उस 50 लाख लोग रहेंगे है तो नैचुरल है वड्डा फीडर जोन है, उत्थों सफिशेंट नंबर जिहड़ा है स्टूडेंट्स इनरोल हो जाएंगे तो उन्हां दी जिहड़ी इन्वेस्टमेंट है वो मैनेज हो जाएगी। पर जेकर किसी पिंड दे विच लगाया जाए तो पिंड दी बहुत वड्डा पिंड जे होवे तो मेरे इत्थे लुधियाणे च सब तो वड्डा पिंड साढ़े इत्थे कढ़ाणी कलां है, उत्थे जिहड़ी है 5 हज़ार दे करीब वोट है, जानी 20 हज़ार दे करीब आबादी है। तो 20 हज़ार दी आबादी दे विचों किन्ने कु लोग पढ़ने वास्ते जाणगे, तो एक वड्डे तो वड्डे पिंड दे विच भी 20 हज़ार तो ज़्यादा पापूलेशन नहीं होएगी, तो फिर यदा मतलब है उन्होंने बड़ी वड्डी टेरेटरी तक जिहड़ा है अपने आप नूं एक्सेस प्रोवाइड करने के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी डिवेलप करनी पैणगियां जिन्हां कॉस्ट जिहड़ी है वो वध जाती है। तो एक्सेस की एक समस्या है। इक्विटी की दूसरी समस्या है। इक्विटी दे मतलब है कि साढ़े कोल हले भी विमेन्स उन्निया हायर एडुकेशन च नहीं आ रही हैं। रूरल बेल्ट की समस्या अपनी चलती आ रही है कि लड़कियां नूं पढ़ाउणा जरूरी नहीं है, जां लड़कियां पढ़ भी जाणगियां नौकरी लगेगी तो अगले घर पैसा जाना, सानूं कहड़ा आउणा। तां इक समस्या ये है। अगली समस्या ये भी है कि एससी ओबीसी ट्राइब्स नोमैडिक्स ये कैटेगरीज और जां रिलीजियस एथनिक मिनोरिटी वालियां जिहड़ियां कैटेगरीज ने वो हले जनरल दे एट पार नहीं आई एनरोलमेंट च, ये भी सानू साडे लई समस्या है। अगली समस्या की है कि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स के उपर लोगों का फेथ खत्म हो गया कि दे आर नॉट सर्विंग क्वालिटी एजुकेशन, असी क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे रहे। जिहड़ा एक ट्रुथ भी कह सकते हैं, ट्रुथ किवें कह सकते हैं कि टीचर जिहड़ा गवर्नमेंट जॉब च आ जाता उस नूं लगता गवर्नमेंट जॉब है सिक्योरिटी होगी, हुण मैनूं कोई हिला नहीं सकता, और वो काम तो पिछे हट जाता है, और वो डेडिकेशन वो डिवोशन कुछ नवा करन दा जिहड़ा एंथुजियाजम है वो खत्म हो जाता है, और उस तो बाद क्वालिटी जिहड़ी है सफर होनी शुरू हो जाती है। कुछ गवर्नमेंट दियां अपनियां कमियां भी हन कि पंजाब की गल करिए 2001 च रवि सिद्धू केस होया तो रवि सिद्धू दे टाइम 2001 च रिक्रूटमेंट शुरू हुई सी गवर्नमेंट कॉलेजों के विच प्रोफेसर की, उहदे विच 26 करोड़ रुपए का लैन देन फड़िया गया, वो परसन जेल च चला गया जिहड़ा चेयरमैन लाया सी पंजाब स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का। और उहदे विच उस तो बाद अज तक बैन लग्या रहा, 21 साल हो गए, 21 सालों बाद हुण 1100 पोस्ट गवर्नमेंट ने कढ़ी, इहदा मतलब पिछले 21 ईयर दे विच कोई रिक्रूटमेंट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स दे विच नहीं हुई। क्वालिटी अपने आप ही नहीं होनी क्योंकि साडे कोल टीचर ही नहीं है। पूरे पंजाब दे विच 318 कॉलेज ने और उन्हां विच भी 18 ही पंजाबी दे टीचर कोल रिक्रूट ने। गवर्नमेंट दा डाटा अपने आप ही कहिंदा कि वी हैव जस्ट 18 पंजाबी प्रोफेसर इन कॉलेज। तो यदा मतलब है कि असी अपनी मदर लैंग्वेज लिए काम नहीं कर पा रहे तो बाकी जेडे हार्ड सब्जेक्ट्स ने उन्होंने की बनता होएगा। और बहुत सारे कॉलेज जोड़े ने वो मैडिकल नॉन मैडिकल या कमर्स जोड़े है स्ट्रीम नहीं दे पा रहे क्योंकि टीचर रिक्रूटेड ही नहीं है, वो सिर्फ ह्यूमैनिटीज जी है उस तरह की एजुकेशन जी है जनरल ग्रैजुएशन जी है वो करवा रहे हैं। अगली समस्या जी ये जुड़ी हुई है वो है फंडिंग की। फंड्स आर नेवर एडिक्वेट। पूरे भारत की गल जो करते हैं तो 1964-66 के क्या सीगा कि सानू अपने GDP का 6% एलोकेट करना चाहिए हायर जनरल एजुकेशन। जनरल एजुकेशन का मतलब है इट इज़ अ कंबीनेशन ऑफ हायर एंड स्कूल एजुकेशन, तो यह मतलब है 6% GDP का करना सीगा। जिन्हें चर कांग्रेस गवर्नमेंट रही वी आर अप्रोक्सीमेट टू 4%, नेड़े तेड़े सी।
3.89% सी जदों मनमोहन सिंह रिजाइन करते हैं 2014 च, अज असी 3.56 ते आ गए हैं क्योंकि मोदी गवर्नमेंट ने 3 बार कट लगा दिता। इहदा मतलब असी जिथे उपर नूं जाण दी गल करनी सी कि 6% दे नेड़े पहुंचीए, असी उस नूं स्क्वीज़ करदे जा रहे हैं गवर्नमेंट फंडिंग टू जनरल एजुकेशन नूं। इहदा मतलब साडे बजट च पैसा घट दे रहे हैं। जदों तुसीं बजट च पैसा घट दे रहे हो तां तुसीं क्वालिटी एजुकेशन दे ही नहीं सकदे, क्योंकि जदों पैसा घटेगा नैचुरल रिक्रूटमेंट घटेगी, रिक्रूटमेंट घटेगी लैबोरेटरीज लई पैसा नहीं आएगा, लाइब्रेरीज लई पैसा नहीं आएगा, डिवेलपमेंट प्रोजेक्ट्स लई पैसा नहीं आएगा, एक्सपेरीमेंट्स लई प्रोजेक्ट नहीं आएगा, रिसर्च लई नहीं आएगा। तो एजुकेशन, हायर एजुकेशन इज मेड फॉर रिसर्च, तो इतना मतलब रिसर्च लई भी असं पैसा नहीं दे पा रहे। लास्ट वीक गवर्नमेंट ने नोट्स जारी कर दिता कि वी आर विद स्कैसिटी ऑफ फंड्स, सो रिसर्च के जिन्हें प्रोजेक्ट चल रहे सारे हाल्ट कर दौ, सारे सारे रोक दौ। तो इस तरह की साड़ी सरकार जी है नलायक वो चल रही है, तो साढ़े को फंडिंग सफिशेंट जी है वह नहीं है। अगली गल असी पंजाब की गल कर दें, पंजाब आम तौर पर जोड़ा स्टेट गवर्नमेंट है ये मनिया जाता कि स्टेट गवर्नमेंट में अपने टोटल SDP स्टेट बजट का 25% जोड़ा है वो एजुकेशन जनरल एजुकेशन देना होगा, और भी जोड़ा टोटल है वो 50% स्कूल एजुकेशन और 50% हायर एजुकेशन देना होगा। पर जो असी मैं पिछले PhD अपनी कंप्लीट की तो असी पंजाब का 1966 तो लैके और केरला का 1966 तो लैके, क्योंकि दोनों स्टेट्स सेम टाइम पर अमर्ज होंगे, तो असी एनालिसिस किया कि किन्नी बजटिंग हो रही है। तो साढ़े को जी पीक बजटिंग है वो 18% हुई, वो भी 80s तो पहला जदों ग्रीन रेवोल्यूशन आई उस डेकेड के नेड़े तेड़े 70-80s। उस तो बाद अज असी 12% स्टेट बजट का दे रहे हैं, यदा मतलब है सफिशेंट फंडिंग नहीं है। तो यह एक समस्या है जिहड़ा कंसर्न सब तो वड्डा निकल के आया। फिर है स्टेट यूनिवर्सिटी, कहिंदे कि स्टेट यूनिवर्सिटी जिहड़ियां ने वह सब तो लो परफॉर्मिंग ने, डेट प्रोन ने। जिवें पिछे जो रौला चल रहा है कि पंजाबी यूनिवर्सिटी अंबानिया ने खरीद लेनी है क्योंकि पंजाबी यूनिवर्सिटी 300 करोड़ के घाटे चल रही है, जां पंजाब यूनिवर्सिटी की जिहड़ी ग्रांट है वह पंजाब गवर्नमेंट ने पिछले 4 सालों तो रिलीज़ नहीं की सी, हुण 90 करोड़ दिता है। इस तरह गोबिंद सिंह यूनिवर्सिटी है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, गढ़वासू है, इन्हां यूनिवर्सिटियां लई पैसा नहीं आ रहा और इस कारण स्टेट यूनिवर्सिटियां लो परफॉर्म कर रही हैं। फिर है कि एरिया वाइज रिफॉर्म जिहड़े ने वह भी पुअर ने। जेकर इंडिया के कंसर्न समझ की कोशिश करिए तो बिहार के किसी तरह का कोई नवा इनिशिएटिव नहीं किया जा रहा, यूनिवर्सिटियां बहुत बुरे हालत ने। एक स्टूडेंट ग्रेजुएशन शुरू करता है 6 ईयर तक वह ग्रेजुएशन कंप्लीट होंगी है, क्योंकि वह दो तीन साल तक किसी एग्जाम कंडक्ट कराने की सिचुएशन च नहीं आते, क्योंकि दे डोंट हैव एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ, दे डोंट हैव टीचर्स, दे डोंट हैव ईवन प्रॉपर प्रिंटिंग फैसिलिटीज। तो इस कारण साढ़े को 6 साल तो पहला जे कोई BA कर दे तो कहें कि बड़ा वड्डा अवार्ड जित लिया। 8 साल 10 साल तक ग्रेजुएशन चलती है बिहार के बच्चे की जी, कई बार तो बच्चा ग्रेजुएशन की डिग्री लैन तो पहला ओवरेज हो जाता। तो इस तरह की समस्या नाल असी चल रहे हैं। अकैडमिक एंड एफिलिएशन की गल करिए भी बहुत डिल्यूट हुई ने। अज असी देखते हैं कि जेडे BEd कॉलेज प्राइवेट चल रहे हैं वो डम्मी टीचर डम्मी स्टूडेंट जी है बड़िया पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज के नाल अपने आप में एफिलिएट करवा जाते हैं और कोई उन्होंने देखने वाला नहीं है। गवर्नेंस की गल करिए साड़ी जी है क्योंकि स्टाफ की प्रॉब्लम है, पंजाब दे विच सिर्फ 28 के 30 जोड़े है प्रिंसीपल ने, ते बाकी सारे कॉलेज विदाउट प्रिंसीपल चल रहे हैं और कई प्रिंसीपल ने 10-10, 12-12 कॉलेजों के प्रिंसीपल ने, वह हफ्ते च दो कॉलेजों के गेड़ा मारते हैं। बिफोर लंच किसी होर कॉलेज जाके बैठे होंगे, आफ्टर लंच किसी होर कॉलेज बैठे होंगे, अगले दिन वो किसी होर टूर पर होंगे। तो इस तरह की गवर्नेंस नाल असी चला रहे हैं, दैट इज पुअर। जे स्टेट गवर्नमेंट के लैवल से गल करिए साडा जिहड़ा है गवर्नेंस सिस्टम कलैप्स हो चुका, हायर एजुकेशन जी है उसनों देखने वाला कोई नहीं है। सब तो वड्डी जिहड़ी इहदी लैप्सिस है कि साडा जिहड़ा कॉलेजेस दा फंडिंग एजेंसी हुंदी है जिवें DPI कॉलेजेस है वह सब तो ज़्यादा करप्शन प्रोन है, उत्थे हर काम करप्ट मतलब ब्राइब दे नाल ही होएगा, उस तो बिना तुहानू एंटरटेन ही नहीं कर।
अटोनमी की गल करिए तां साडे कोल इह बहुत वड्डा प्रॉब्लम है कि गवर्नमेंट जिहड़ी है सेंटर ते स्टेट वो इस तरह का करीकुलम लैके आ रही है कि साडी जिहड़ी अटोनमी है उस नूं खत्म किया जा रहा है। और गवर्नमेंट जो चाहती है वो टीच करना चाहती है, कदे वो कहें कि इंजीनियरिंग कॉलेज के भी संस्कृत पढ़ाओ, कदे वो कहें कि ग्रेजुएशन के असी गीता जिहड़ा है रामायण पढ़ावे ज महाभारत पढ़ावे, कदे कुछ दसते हैं। तो साड़ी इकोनमी जी है उसते एक इफेक्ट है, असं इस भी इंप्रूव करना चाहते हैं। रोल ऑफ स्टेट इन हायर एजुकेशन ए बहुत पुअर सिचुएशन चल रहा है, स्टेट को पैसा नहीं है इस कारण स्टेट इग्नोर करता और स्टेट जोड़ा है वो फंडिंग नहीं दे रहा, इस कारण रिक्रूटमेंट भी नहीं कर रहा, रिक्रूटमेंट नहीं कर रहा तो वो इंस्टीट्यूट भी इस्टैबलिश नहीं कर रहा। साढ़े पंजाब कोई स्टेट लैवल का एक इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं है जोड़ा नैशनल रेकोगनीशन रखता हो। संत लौंगोवाल कॉलेज एक थोड़ा जहा जा थापर बाद यूनिवर्सिटी बन गया, उन्होंने थोड़ी जी से सी नैशनल लैवल पर, अदरवाइज कोई असी काउंट नहीं कर सकते कि कोई ऐसा जहाँ कॉलेज हो। गुरु नानक देव GNU है लुधियाने की सब तो नटोरीअस के तौर पर जानी जाती है कि सब तो ज़्यादा एजुकेशन होंगे ने स्ट्राइक्स होंगे ने और क्वालिटी एजुकेशन की कोई गल नहीं। अगली गल ए कि फंडिंग जी है असं ये चाहते हाँ कि फंडिंग परफॉर्मेंस न जोड़िया जाए। हूँ जी रूसा लैके आ रहे हैं उसके असी यही कंसर्न देख रहे कि हूँ फंड सब इक्वल पैटर्न पर मिलते हैं, कोई कॉलेज अपनी इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग कर रहा, कोई रिजल्ट दे रहा नहीं दे रहा, किसी की एडमिशन है या नहीं है, सब इक्वल जी है ग्रांट मिलती है। हूँ अगों जी है उन्होंने कह दिता कि असी रेटिंग करांगे, रूसा कह रही असी रेटिंग करांगे, इंस्टीट्यूट जी रेटिंग चाहेगी जी अपने आप को नैक तो एक्रेडिट करवाएगी, जिहड़ी अपनियां रिसर्च जिहड़ियां ने इनोवेशन ते काम करेगी, जिहड़ी क्वालिटी रिजल्ट्स देगी उहनूं ज़्यादा फंड मिलेगा, दूसरियां दा फंड रोक लिया जाएगा। जे किसी का रेटिंग जिहड़ा है सी तो थले आएगा वो इंस्टीट्यूट्स बंद कर दित्तियां जाणगियां, डीएफिलिएट कर दित्तियां जाणगियां। तो इहदा मतलब है असीं परफॉर्मेंस वल जाना चाहते हैं। फिर अगली गल है कि मॉनिटरिंग एंड एवैल्यूएशन स्कीम असीं नवीं लैके आना चाहते हैं। असीं कहिंदे हां कि हुण अज की सीगा UGC पूरे भारत दे विच जिहड़ा है कर रही सी मॉनिटर और वो मतलब एडिक्युएट रिसोर्स ना होने कारण प्रॉपरली कर नहीं पा रही और क्वालिटी जी है डिल्यूट होंगी जा रही है। हूँ असी इस नैशनल एजेंसी बना रहे हैं जिहड़ियां जिदे जिहड़े 5 सेंट्रल जो जोनस जिहड़े है वो बना के उन्होंने हैड ऑफिस होंगे और चार चार पाँच पाँच स्टेटां नूं मॉनिटर करनगे, जिहदे नाल रिसोर्स भी वधनगे, ह्यूमन जिहड़ा है मैन पावर भी वधेगी, उस नाल पॉसीबिलिटी ऑफ क्वालिटी जी है मॉनिटरिंग वो भी पॉसीबल हो पाएगी। फिर अगली गल कर रहे हैं कि जिहड़ियां अकाउंटेबिलिटी ऑफ इंस्टीट्यूशन ने उन्होंने भी इंप्रूव करन दी गल करांगे। हुण ये नहीं है कि कोई भी जिहड़ा एक बार गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स आ गया तो कहे कि मैं अकाउंटेबल नहीं हाँ, किसी नूं आंसरेबल नहीं हाँ। हुण तां जिहड़ा परफॉर्म करेगा जिहड़ा रैंक लै करेगा उसकी जिहड़ी है प्रमोशन उसे नूं ही ग्रांट मिलेगी। और अगली कहिंदे आ कि हुण जिहड़ा इस टाइम दे उपर है स्टेक होल्डर नूं असीं कंसर्न जिहड़ा है इनवॉल्व नहीं करदे, साडा टीचर जिहड़ा है पेरेंट टीचर एसोसीएशन कॉलेजां च काम नहीं करदी, साडे स्टूडेंट्स जिहड़े ने उहनां दीआं यूनियनां नूं इग्नोर कीता जांदा और सब तो वड्डी गल हैगी है कि बहुत लो जिहड़ी है GER है ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो है। तो ये एक बड़ा वड्डा कंसर्न बन गया कि साढ़े सब तो घट बच्चे जोड़े है ग्रैजुएशन कर रहे हैं, वो भावें कि कई कारण इस तरह नाल जुड़े हुए हैं कि हुण तो साढ़े माइग्रेट बड़े हो रहे हैं बच्चे, पर फिर भी अदरवाइज़ भी साढ़े को प्लस टू तो बाद जी 40% के करीब ही अगे एडमिशन बच्चा लैंदा है, बाकी बच्चे ड्रॉप आउट कर जाते हैं और प्लस टू तो बाद बच्चे जोड़ा है लेबर से चले जाते हैं। तो ये एक बड़ा वड्डा कंसर्न है जिसनों असी इंप्रूव करना चाहते हैं रूसा के थ्रू। हुण रूसा नूं समझदे हैं कि रूसा है की है। रूसा असी कहने एक होलिस्टिक डिवेलपमेंट अप्रोच है जिदे विच असी सारे हायर एजुकेशन जिहड़ा सिस्टम है जां जिहड़ा डिपार्टमेंट है असी उस नूं रिवैम्प करना चाहते हैं, दोबारा तो खड़ा करन वास्ते असी उहदे विच बैटरमेंट लैके आउण दे लई काम करना चाहते हैं। 2013 च जिहड़ा है मनमोहन सिंह गवर्नमेंट इस नूं लॉन्च कर गई, जे उह ना करके जांदे तां इन्हां ने कॉलेज सारे ही वेच देने सी, पर चलो चल रहा है तो ये कुछ काम करेगा। अगली गल ये है कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड जी है असी स्कीम लैके आए हैं जिदे विच असी कहा है कि सेंटर गवर्नमेंट नैचुरल है वड्डा स्टेक होल्डर रहेगी और वड्डा शेयर देगी, पर स्टेट गवर्नमेंट नूं भी अपना शेयर पाना पड़ेगा, पर ये सेंट्रली फंडेड स्कीम जी है असी उसनों बनाया। हुण असी जेकर देखिए तो रूसा की मीनिंग जो लिखते हैं वह कहते हैं कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम फॉर स्ट्रैटेजिक इंटरवेंशन टूल
in higher education with the objective to reform at the state level by ensuring greater accountability and autonomy of the state university and colleges by performance linked funding. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜਿਕ ਚੇਂਜ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੇਟ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਸੀਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਟੇਟ ਗੌਰਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਕਾਊਂਟੇਬਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਟੋਨਮੀ ਦੇਈਏ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀ ਨਵੇਂ ਕੋਰਸਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਆਟੋਨੋਮਸ ਸਟੇਟਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਕੁਆਲਿਟੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ ਰੈਂਕ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਜੇਕਰ ਉਹ ਆਪਣਾ ਰੈਂਕ ਐਕਸਲੈਂਸ ਵੱਲ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੈਟਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਫੰਡਿੰਗ ਔਨ ਦਾ ਬੇਸਿਸ ਆਫ ਪਲਾਨਸ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਐਂਡ ਆਊਟਕਮਸ ਆਫ ਦਾ ਕੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਏਰੀਆਸ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਫੰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਐਨੂਅਲ ਪਲਾਨ ਕਰੇਗਾ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਾਲਜ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਦੀਆਂ ਅਚੀਵਮੈਂਟਸ ਅਤੇ ਆਊਟਕਮਸ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿੰਨਾ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਸਨੇ ਐਕਸੈਸ ਵਧਾਉਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੱਚੇ ਇਨਰੋਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਿਹੜਾ ਨਵੇਂ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਏ, ਇਕੁਇਟੀ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਸਕੀਮ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀਆਂ। ਮੈਂ ਇੰਟਰਨੈਟ ਯੈਸ ਸਰ ਬ੍ਰੌਡਬੈਂਡ ਥੋੜਾ ਅਫੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਐਨੂਅਲ ਪਲਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਏਗਾ, ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਆਊਟਕਮਸ ਦੱਸਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ, ਔਰ ਉਹ ਆਊਟਕਮਸ ਕਿੰਨਾ ਤਿੰਨ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੇਸਡ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਐਕਸੈਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਨ ਲਈ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਜੈਂਡਰ ਇਕੁਇਟੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਸਟ ਇਕੁਇਟੀ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਸ਼ੋ ਇਕਨੋਮਿਕ ਇਕੁਇਟੀ, ਤੁਸੀਂ ਐਥਨਿਕ ਇਕੁਇਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਲੈਂਸ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪੇਟੈਂਟ ਹੋ ਗਏ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਰਿਸਰਚ ਪੇਟੈਂਟ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਕਿੰਨੀ ਰਿਸਰਚ ਤੁਹਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਸੇ ਲਈ ਅਕਾਊਂਟੇਬਲ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੈਂਟਰਲ ਰੋਲ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਫੰਡ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਉਹਦੀ ਅਕਾਊਂਟੇਬਿਲਿਟੀ, ਉਹਦੀ ਪਲਾਨਿੰਗ, ਉਹਦੀ ਐਗਜੀਕਿਊਸ਼ਨ, ਉਹਦੀ ਇਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਐਂਡ ਮੋਨੀਟਰਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਟੇਟ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੌਂਸਲ ਕਰੇਗੀ। ਇੱਕ ਕੌਂਸਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੋਨੀਟਰ ਕਰੇਗੀ, ਔਰ ਇੰਫੋਸਿਸ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਲਾਨਿੰਗ ਐਂਡ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਪਲਾਨ ਐਂਡ ਸਟੇਟ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 12 ਔਰ 13, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੁਛ ਨੂੰ ਅਚੀਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਪਏ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਐਗਜੀਕਿਊਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੁਆਲਿਟੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਵਾਂਟ ਐਕਸਲੈਂਸ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਇਨ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ 200 ਵਰਲਡ ਦੀਆਂ ਬੈਸਟ ਰੇਟਡ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਹਿਲੀਆਂ 500 ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ 2 ਕੁ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੀ ਆਰ ਵੈਰੀ ਪੂਅਰ ਇਨ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ। ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਐਕਸਲੈਂਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਰੂਸਾ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਕੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਫੰਡਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇਏਗੀ, ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਿੱਧਾ ਕਾਲਜਿਜ਼ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਏਗੀ, ਉਹ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਦੇਏਗੀ, ਔਰ ਸਟੇਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਐਲੋਕੇਟ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਆਊਟਕਮ ਬੇਸਡ ਹੋਏਗਾ। ਗ੍ਰਾਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਬਾਏ ਡਿਫਾਲਟ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ, ਨੋ, ਪ੍ਰੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਰੂਸਾ ਦੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਐਲੀਜੀਬਿਲਿਟੀ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਅਕੈਡਮਿਕ ਰਿਫੋਰਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਇੱਕ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਿਵ ਰਿਫੋਰਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਇੱਕ ਗਵਰਨੈਂਸ ਰਿਫੋਰਮ ਕਰਨੇ ਆ। ਜੇਕਰ ਇਹ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਪਹਿਲੇ 5 ਸਾਲ 90% ਦੇਏਗੀ, 10% ਸਟੇਟ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪਾਉਣਾ, ਅਗਲੇ 3 ਸਾਲ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ 65% ਦੇਏਗੀ, 35% ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਪਾਉਣਾ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ 3rd 5-year plan ਜਿਹੜਾ 13th 5-year plan ਐਂਡ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥਰੂ ਆਊਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਗਲੇ ਟਨਿਓਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 50-50 ਦੀ ਰੇਸ਼ੋ 'ਤੇ ਫੰਡਿੰਗ ਹੋਏਗੀ, ਔਰ ਸਿਮੀਲਰ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਉੱਪਰ SSA ਔਰ ਰੂਸਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਕਸੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਇਸੇ ਨੂੰ ਹੀ ਇੱਥੇ ਦੁਬਾਰਾ ਰੀਟ੍ਰਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਰੇਸ਼ੋ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕੁਛ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੋਰਮਸ ਨੇ ਜਾਂ ਕੁਛ ਆਊਟਕਮ ਬੇਸਡ ਸੈਂਟਰਲ ਫੰਡਿੰਗ ਹੈ, ਕੁਛ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ 100% ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਯੂਨੀਅਨ ਟੈਰੀਟਰੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਨਰਲ ਕੈਟਾਗਰੀ ਸਟੇਟਸ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਨਰਲ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਦੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉੱਥੇ 60-40 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟ੍ਰਾਈਬਲ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉੱਥੇ 90
ਅਤੇ 10% ਦੇ 90% ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰੇਸ਼ੋ ਫਾਰ ਲਾਈਫ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸੈਂਟਰਲ ਫੰਡਿੰਗ ਪੈਟਰਨ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸਟੇਟ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰੇਗਾ ਕਿ ਉਹ ਟ੍ਰਾਈਬਲ ਸਟੇਟ ਹੈ, ਉਹ ਜਨਰਲ ਕੈਟਾਗਰੀ ਡੋਮੀਨੇਟਿੰਗ ਸਟੇਟ ਹੈ, ਉਹ ਯੂਟੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਨੋਰਮਲ ਸਟੇਟ ਹੈ। ਜੇ ਨੋਰਮਲ ਸਟੇਟ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀਆਂ ਤਿੰਨ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਸੀ 90-10 65-35 ਔਰ 50-50 ਰਹੇਗਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈਟਰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਫਿਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਅਪਰੇਜ਼ਲ ਆਫ ਸਟੇਟ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਹਰ ਸਾਲ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਬੇਸਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰੈਂਕਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ ਕੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਕੂਲ 'ਚ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ 'ਚ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਰੂਸਾ ਇਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਰੂਸਾ ਦਾ ਸਟਰਕਚਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਰੂਸਾ ਦਾ ਸਟਰਕਚਰ ਇਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਇੱਕ ਰੂਸਾ ਮਿਸ਼ਨ ਅਥਾਰਿਟੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅਪਰੂਵਲ ਬੋਰਡ ਬਣੇਗਾ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਟੈਕਨੀਕਲ ਸਪੋਰਟਸ ਗਰੁੱਪ ਹੋਣਗੇ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਰੂਸਾ ਇੱਕ ਅਥਾਰਿਟੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਬਣੇਗੀ, ਜਿਵੇਂ UGC ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੀ ਅਥਾਰਿਟੀ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਰੂਸਾ ਦੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅਪਰੂਵ ਕਰਨ ਲਈ ਬੋਰਡ ਹੋਏਗਾ। ਕੋਈ ਰਿਸਰਚ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੈ, ਕੋਈ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੈ, ਕੋਈ ਅਕੈਡਮਿਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਬਮਿਟ ਕਰੇਗਾ ਉਸ ਦੀ ਅਪਰੂਵਲ ਲਈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਬਾਡੀ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਆਪਣੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰਸ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਟੈਕਨੀਕਲ ਸਟਾਫ ਹੋਏਗਾ। ਔਰ ਸਿਮੀਲਰ ਹੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਟੇਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੈਂਟਰ ਨੂੰ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੇਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਰਡ ਹੈ, ਸਟੇਟ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੌਂਸਲ ਹੈ, ਉਹ ਅਪਰੂਵ ਕਰੇਗੀ। ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਅਪਰੂਵ ਕਰੇਗੀ ਉਹੀ ਸੈਂਟਰ ਕੋਲ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸੈਂਟਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਰੇਸ਼ੋ ਦੇ ਬੇਸਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਅਪਰੂਵ ਕਰਨੇ ਆ, ਆਸਾਮ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਅਪਰੂਵ ਕਰਨੇ ਆ, ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਅਪਰੂਵ ਕਰਨੇ ਆ, ਉਸ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਅਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦੇਵੇਗੀ। ਔਰ ਇਸੇ ਹੀ ਪੈਟਰਨ 'ਤੇ ਹਰ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਗਵਰਨਰ ਬੋਰਡ ਬਣਾਉਣਾ ਪਏਗਾ ਔਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਮੋਨੀਟਰਿੰਗ ਯੂਨਿਟ ਜਿਹੜਾ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਆਲਿਟੀ ਅਕੈਡਮਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਆਲਿਟੀ ਜਿਹੜਾ ਗਵਰਨੈਂਸ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਐਕਸੈਸ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ। ਰੂਸਾ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲਜਿਸ ਲਈ ਹੀ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੋਏਗੀ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਉਹਨਾਂ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਲਈ ਹੀ ਹੋਏਗੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਕਾਲਜਿਸ ਨੇ, ਪਲੱਸ ਉਹ ਕਾਲਜਿਸ ਜਿਹੜੇ 12B ਔਰ 2F ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਜੀਬਲ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਰੈਕੋਗਨੀਸ਼ਨ ਆਪਣੀ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੁ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ UT ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਿਵੇਂ ਜੰਮੂ ਐਂਡ ਕਸ਼ਮੀਰ ਹੈ ਜਾਂ ਟ੍ਰਾਈਬਲ ਸਟੇਟਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੁ ਨੋਨ ਜਿਹੜੀਆਂ 12B ਔਰ ਨੋਨ 2F ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਟੋਟਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਪਰ 306 ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ ਔਰ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 8,500 ਕਾਲਜਿਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸ 'ਚ ਐਲੀਜੀਬਲ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਰੂਸਾ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕਵਰ ਕਰ ਲਏ ਗਏ। ਹਾਂਜੀ, ਸਕੋਪ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ 'ਚ ਸਕੋਪ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਏਰੀਆ 'ਚ ਰੂਸਾ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ। ਰੂਸਾ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੋਲਿਸੀ, ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪੋਲਿਸੀ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਅਕੈਡਮਿਕ ਆਊਟਕਮਸ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਜਾਂ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਫੇਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ 6-7 ਸਾਲ ਚਲਾਈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫੇਕ 'ਚ ਆ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਡਿਗਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਮਾਰਕ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿਜ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪਬਲਿਕ ਫੰਡਡ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਬਲਿਕ ਫੰਡਡ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਿੰਨੋਂ ਉੱਪਰਲੇ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਅਨ ਨੂੰ ਫੁਲਫਿਲ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੇ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰਲ, ਅਕੈਡਮਿਕ ਔਰ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁਲਫਿਲ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੰਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਈਵਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਫੰਡ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇਕਰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਪੂਰੇ ਕਰ ਲੈਣ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਹੀ, ਸਰਕਾਰੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਨੂੰ ਹੀ ਫੰਡ ਮਿਲੇਗਾ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਰ ਐਕਸਲੈਂਸ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਆਣਗੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜੀਓ ਦੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਆਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ, ਪਤਾ ਜੀਓ ਦੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਬਾਰੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਤਾ? ਜਦੋਂ ਰੂਸਾ ਦੀ ਇਹ ਪੋਲਿਸੀ ਆਈ, ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਵਰਲਡ ਰਿਕਾਰਡ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੀਓ ਨੇ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਫਾਈਲ ਕੀਤੀ। ਹਾਲੇ ਉਹ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਹੀ ਅਪਰੂਵ ਹੋਈ, ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪਾਰ ਐਕਸਲੈਂਸ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦੇ ਦਿੱਤਾ
और वो यूनिवर्सिटी जी है वो सिर्फ हले लैंड अक्वायर हुई है, वह फाउंडेशन नहीं है, उन्हें काम नहीं करना शुरू किया, वो कितने कोई एडमिशन नहीं हुई, वो स्टाफ अपॉइंट नहीं होया, पर वो पार एक्सीलेंस हो गई। तो उन्होंने कहा क्यों, क्योंकि सरकार उन्होंने ग्रांट देना चाहती सी रूसा दे अंडर, और उन्होंने कहा जी एलिजिबल इंस्टीट्यूट होएगी वही ही लेगी, और जी पार एक्सीलेंस है नैचुरल वो एलिजिबल होएगी। तो मोदी जी अपने लोगों फेवर करने लिए इस तरह दिया प्रैक्टिस नाल भी चल पेंदे। तो अगली गल वो कहें कि क्वालिटी इंप्रूवमेंट के लिए असी फंड दे रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग लिए असी फंड देवे, तो रूसा फंड दे रही है अपन बिल्डिंग बनाने लिए, लाइब्रेरीज बनाने लिए, लैबोरेटरीज बनाने लिए। मेरा एक दोस्त हैगे है उत्थे 32 सैक्टर के जोड़ा एस सी डी कॉलेज है, वो उन्होंने हने हने नियर अबाउट 15 करोड़ की ग्रांट मिली है लाइब्रेरी की दी बैटरमेंट वास्ते, क्योंकि उन्होंने उसनों जोड़ा है स्कैन बेस्ड कर दिता, उसनों ऑटोमेटेड कर दिता, और जोड़ा है वो लेजर स्कैन के नाल एक्सेशन वगैरह शुरू हो गया। तो वो सारे कासे दे लई जोड़ा है इन्ना पैसा वो मिल रहा है, क्योंकि इंस्टीट्यूट जोड़े शहरों के ने वो पार एक्सीलेंस के नियर अबाउट आते हैं, तो जिन जिड़े भी प्रोजेक्ट भेजते वो सारे सारे प्रोजेक्ट अप्रूव हो जाते। हुण कपैसिटी बिल्डिंग की गल कर रहे हैं, असं कहने कि जोड़े स्टेट्स बहुत बुरी मैनेजमेंट ना चल रहे हैं, उन्होंने भी कपैसिटी बननी चाहिए है। जिमें बिहार बहुत पुअर परफॉर्मेंस दिता है, यूपी बहुत पुअर परफॉर्मेंस दिता, छत्तीसगढ़, उत्तरांचल, झारखंड, मिजोरम, इस तरह स्टेट्स ने जिहड़ियां बहुत बैकवर्ड ने, असं चाहते हैं कि उन्होंने भी अपने आप कपैसिटी बिल्ड हो, कि अपन इंस्टीट्यूट्स में बैटर प्लान कर सकन, इंप्लीमेंट कर सकन प्लान, और वो ज़्यादा इनिशिएटिव जिन्हें ने उन्होंने मॉनिटर अपने लैवल पर कर सकन। फिर असी एक गल होर कहने कि सिर्फ इन्ना ही नहीं कि स्टेट्स से कपैसिटी बिल्ड हो, असं कहने इंस्टीट्यूशन भी कपैसिटी बिल्ड हो, उन्होंने भी प्लानिंग का हिस्सा बना दीए, इंस्टीट्यूशनल प्लान डिवेल्प करने ये हैबिट बना दी जाए कि हर इंस्टीट्यूशन अपना एनुअल और 5 ईयर प्लान लेके चले कि अज तो 5 साल बाद वो होर की बैटर करना चाहते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि जेडे इंस्टीट्यूट अपने फंड आप अरेज कर लेंगे, असं उन्होंने ऑटोनोमस स्टेटस दे देंगे, वो अपनी डिग्री भी छाप सकते हैं। मान लो कि कोई इंस्टीट्यूट कहे सानू फंड नहीं चाहिए, सानू तो आ कोर्स साढ़े रन कर लैन दो, ये कोर्स की साढ़े बहुत डिमांड है, असी साढ़े स्टूडेंट आ जाएंगे, असी ये भी चाहते हैं कि साढ़े कॉलेज के जोड़ा है फॉरनर स्टूडेंट जोड़े है उन्होंने भी एडमिशन अलाउ कर दी जाए और वीज़ा दिता जाए साढ़े डिमांड के उपर, और असी वो NRI कोटे सीटा वेच लवेंगे, सानू साढ़े को सफिशेंट फंड हो जाएगा, वी डोंट हैव नीड ऑफ गवर्नमेंट सपोर्ट। तो इस तरह के प्लान नाल भी जोड़ा है जा सकते हैं, जिमें साढ़े इतने एक गुलजार ग्रुप है इतने खन्ना के नेड़े, जेकर तुम सुनया हो, उन्होंने रोबोटिक्स का एक डिप्लोमा शुरू किया, वो पूरे नॉर्थ इंडिया के कल्ली इंस्टीट्यूट है जो रोबोटिक इंजीनियरिंग करवा रही है, और वो रोबोटिक इंजीनियरिंग करने वास्ते साउथ अफ्रीका के कंट्रीज तो बच्चे अपने आप में इनरोल कर रहे हैं। तो नैचुरल है जेकर तुम इस तरह एक्सेप्शन्स के नाल आओगे तो जोड़ा है डॉलर के पेमेंट लै सकते हो, तो नैचुरल तुम्हें फंड की जरूरत नहीं रहेगी। तो स्टेट हायर एजुकेशन प्लान की गल भी की जा रही है कि स्टेट अपन नीड्स के अकॉर्डिंग, जिमें असं कहने कि सानू इंजीनियर नहीं चाहिए, सानू टीचर भी नहीं चाहिए, साड़ी जरूरत है जां तां फूड एग्रीकल्चर रिलेटेड जिहड़ी इंडस्ट्री है जां फूड प्रोसैसिंग की इंडस्ट्री है उहदे च काम करने वाले वर्कर सानू चाहिए होणगे आने वाले टाइम च, जां फिर असीं टूरिज्म डिवेलप करांगे उस दे लई सानू टूरिज्म सैक्टर दे विच काम करन वास्ते एक्सपर्ट्स चाहिए होणगे। तां साड़ी जिहड़ी सर्वाइवल है बीइंग एग्रेरियन स्टेट, बीइंग हिस्टोरिकली रिच स्टेट, सानू दो ही इंडस्ट्री जिहड़ियां ने सर्वाइवल दे सकदियां, और उदी वास्ते सानू अपना एजुकेशन प्लान बनाना पड़ेगा। तो इस तरह नाल असी जिहड़ा है इहदे विच काम कर सकते हैं। तो अज साडा जिहड़ा है इन्ना ही।